चैनल। और गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया बेब्लेड लाया हूँ। तो गाइस पिछली वीडियोस में मैंने आपको ये सारे बेब्लेड्स दिखाए थे, तो अब तक देखिए कितने हुए हैं, 1 2 3 4 5 6 7। तो ये मेरा सबसे ज़्यादा बेस्ट और फेवरेट बेब्लेड है, ब्रेववेल ट्रैक, ये 7वां है और सारे ये मेटल फ्यूजन के 6 हैं। तो गाइस पिछली वीडियो में मैंने एक बेब्लेड सेट अनबॉक्स किया था, तो आज की इस वीडियो में मैं फिर से एक और नया बेब्लेड सेट लाया हूँ आपके लिए, जो पिछली वीडियो में जैसे दिखाया था वैसा ही है, बस उसमें बेब्लेड अलग है दो, बाकी सब कुछ सेम है। और गाइस मतलब मैंने उसको एक्साइटमेंट में जल्दी खोल दिया ज़रा। तो ये है वो बेब्लेड सेट, और मैंने इसे खोल दिया था जस्ट, पर मैंने उसको लॉन्च वगैरह कुछ नहीं किया था गाइस। तो जिसके आप देख सकते हैं, तो इसका ये कुछ काम का नहीं है, ठीक है। और ये हमारे दो लॉन्चर्स देख ही सकते हैं आप, वही है। मुझे लगा अलग कलर होगा या फिर ब्लैक कलर में तो होगा, पर कोई बात नहीं, ठीक है। फिर ये हमारे दो बेब्लेड्स, वाओ, तो ये भी काफ़ी अच्छे, एक ब्लू और एक ग्रीन। वैसे तो मेरे पास अभी ये ग्रीन तीसरा वाला है और ये ब्लू भी दूसरा वाला है, ठीक है। रुक रुक, हाँ, तो अभी इसको हम नीचे से देखते हैं। तो इसमें वही हमारा स्टेडियम प्लास्टिक का, ठीक है गाइस। ये मतलब ये छोटा है फिर भी कुछ फ़ायदा है। मैंने खेल के देखा था पिछले वाले स्टेडियम में, जो मुझे मिला था उसमें, मतलब मैंने जब खेला तो वो बहुत अच्छे से टकरा रहे थे। तो मेरा जो स्टेडियम है ना वो वाला, तो वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इसकी वजह से वो मतलब उसमें ये नहीं होता इतना। और फिर ये हमें मिले हैं 2 रिकॉर्ड्स इसके लिए। तो चलिए अभी एक बार टेस्ट स्पिन करके देख लेते और बैटल भी कर लेते एक बार। तो मैंने ये वही स्टेडियम है जो अभी हमें मिला है। तो अभी मैं ये पहले इसको ले रहा हूँ, ये हमारे इसको। तो मैंने ज़रा मतलब मुझे याद आया, जब मैंने ये दोनों बेब्लेड्स को ज़रा ध्यान से देखा, तो ये ग्रेविटी डिस्ट्रॉयर की डिस्क है, और ये जो डिस्क है ये बुफाल की है, और इसके स्पिन ट्रैक्स तो काफ़ी अमेजिंग है। मतलब ये वाला तो मैंने पहली बार देखा है, तो ये वाला मैंने बहुत बार देखा है स्पिन ट्रैक। और मेटल परफॉर्मेंस सिर्फ ऑफ कोर्स। फिर अभी चलिए एक को लॉन्च करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं ग्रेविटी डिस्ट्रॉयर को लेता हूँ। इतना हल्का है किधर भी उड़ जाएगा। 3 2 1 गो। ओह, ये देख सकते हैं आप, ये है हमारा ग्रेविटी डिस्ट्रॉयर। इधर का वो रेड है ना, वो मतलब पेपर नहीं, सॉरी प्लास्टिक, इसके वजह से वो ग्लो हो रहा है। वाह, काफ़ी स्पीड में घूम रहा है। तो ये स्ट्रांग होगा भी, पता नहीं, मुझे तो लगता है ज़्यादा बफाल ही स्ट्रांग होगा। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, मैं इसे यहाँ पे रख देता हूँ। और अब हम अपने बफाल को देख लेते हैं कैसे परफॉर्मेंस करता है। ये रहा मेरा लॉन्चर। अरे क्या फिट नहीं हुआ। हाँ चलिए 3 2 1 गो। वो ये तो सुपर अटैक टाइप बेब्लेड लगता है। वाह, ज़रा देखिए इसकी स्पीड को भी देखिए और इसके अटैक को भी देखिए। ये ऐसा लग रहा है फैंग लियोन है। हाँ वैसे मैं आपको बता दूँ तो इसकी जो ऊपर की एनर्जी लेयर है वो फैंग लियोन की है, और ग्रेविटी डिस्ट्रॉयर की मतलब इसकी जो है ये मतलब क्या नाम है उसका, हाँ गैलेक्सी पेगिस इसकी ये डिस्क फ्रेम है। अगर आप ज़रा ध्यान से देखेंगे तो लगेगा भी। तो अभी इस पर देखते हैं। तो ये तो बहुत स्पीड में घूम रहा है, ये तो ग्रेविटी डिस्ट्रॉयर तो बहुत कम इसमें, मतलब ऐसे जल्दी हो गया वो थोड़ा कम। ये भी अभी कम हो गया थोड़ा।
हाँ तो गाइस अभी मैं बैटल करने वाला हूँ ये दोनों वेवलेट्स के बीच में। मेरा एक फ्रेंड है वो भी लॉन्चर चलाएगा, तो अभी चलिए करते हैं। मेरे पास ब्लू वाला है और उसके पास मतलब मेरे पास सॉरी बफाल है, उसके पास ग्रेविटी डिस्ट्रॉय है। तो चलिए 3 2 1 गो। वो ओके, तो ये देख सकते हैं आप। मुझे तो ग्रेविटी डिस्ट्रॉय बहुत स्ट्रांग नहीं लग रहा, नहीं स्ट्रांग है शायद, पता नहीं कौन जीतेगा दोनों में से। दोनों की सेम स्पीड है और ये जीत गया बफाल। वाह, तो हमारे इस मैच का विनर है बफाल। ठीक है चलिए ठीक है, एक और बैटल कर लेते हैं। तो गाइस अभी ये हमारा सेकंड मैच है। चलिए अब फिर से करते हैं। मेरे पास वही है बफाल, उसके पास भी वही ग्रेविटी डिस्ट्रॉय। तो 3 2 1 गो। ओह माय गुडनेस, ये तो जल्दी हो गया बहुत। फिनिश बैटल, सॉरी मैंने मतलब बहुत जल्दी हो गया। ठीक है गाइज, मतलब मैं इसका भी अलग से वीडियो बनाता हूँ, कोई बात नहीं। तो अगर गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। चलिए बाय बाय गाइज।